बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है भाई? आप लोग कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? खैर खैरियत है? और आई एम श्योर कि आपके घरों में भी अच्छा सब कुछ हो रहा होगा। लेकिन मैंने देखा है कि कहीं ना कहीं से किसी के खांसने की आवाज़ है या किसी की तबीयत ठीक नहीं है, कुछ ना कुछ चल रहा है। क्योंकि मौसम जब चेंज होता है तो ये तमाम चीज़ें होती हैं। तो हमने सोचा कि आपको कोई ऐसी चीज़ बता दें कि जो मौसम के चेंज होने पे आप एक ऐसी चाय बनाइए जो कि आपके घर वालों के लिए, आपके लिए बेहतरीन हो। ये कोई रॉकेट साइंस वाली चाय नहीं है, बहुत ही आसान वाली चाय है ये है इम्यूनिटी बूस्टर चाय मसाला हम बनाएंगे। इसको बना के आप बॉटल में रख लीजिए और उसके बाद आपका जब दिल चाहता है चाय बनाए, उसमें थोड़ा सा डालें और उसके बाद इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपका गला है, तमाम चीज़ें बिल्कुल अच्छी रहेंगी। अच्छा, ये जो चीज़ें हैं मेरे पास, इसमें आप देख सकते हैं, ये है मेरे पास दो हैं इसमें बड़ी इलायची, ये मैंने इसमें डाल दी। इसके वाला 5-6 आपने लेनी है छोटी इलायची, क्योंकि ये मेन इंग्रेडिएंट है इसका। बड़ी इलायची एक हाजमा भी करती है। दूसरी बात है कि अगर किसी का पेट भी अपसेट होता है तो ये वाली चाय बना के दूध ना डालें, फिर आप बना लीजिएगा तो बेहतरीन रहेगा। इसके बाद हम डालेंगे ये बादियान का फूल। अब ये बादियान का फूल है कितना प्यारा सा, ये देखें अल्लाह ताला की कुदरत के कितना खूबसूरत ये फूल है कि ये डेकोरेशन में भी काम आ सकता है। तो लेकिन ये हम एक डालेंगे, ये बस मुझे अच्छा लगा था तो मैंने आपको दिखाने के लिए बाहर निकाल के रखा ना, क्योंकि भाई ज़ाहिर है आप मेरी फैमिली का एक हिस्सा है, तो दिल चाहता है कि जो भी अच्छी चीज़ है ना तो आपके साथ शेयर ज़रूर करूँ। ये है दालचीनी, 2 पीस छोटे छोटे से। इसके बाद हम डालेंगे इसमें काले मिर्च। काले मिर्च है ये तकरीबन 10-12 दाने हैं काले मिर्च के, ये इसके अंदर चले गए। इसके बाद हम डालेंगे इसमें जायफल। जायफल भी अगेन क्या होता है कि एक तो ये आपकी बॉडी को गर्म रखती हैं, बच्चों को ये चाय पिलाएंगे तो इंशाल्लाह ताला उनका सीना वगैरह बिल्कुल साफ़ रहेगा। ये बिल्कुल थोड़ा सा पीस हमने ले लिया है, ये इसके अंदर चलेगी। सौंठ, सौंठ आपको पता है कि हाजमा भी करती है और आपकी बॉडी को एक गर्मी भी देती है। ये है यहाँ पे 1 टीस्पून। ये चीज़ें मैंने इसमें डाल। अच्छा, अब चाहें तो आप इसके अंदर थोड़ी सी शुगर ऐड कर सकते हैं। शुगर ऐड करके इसको पीस लीजिए। तो क्या ख्याल है, हम भी डाल लें थोड़ी सी? चलें हम भी डाल लेते हैं। ये मेरे पास है ब्राउन शुगर, ठीक है। अब आपके पास मर्ज़ी है, अगर आप बिल्कुल फीकी चाय पियेंगे तो मत डालिएगा, लेकिन मैं यहाँ पर तकरीबन इसमें ये 2 टेबल स्पून इसके अंदर ब्राउन शुगर के ऐड कर रही हूँ। कर लिया और इसको अब हम कवर करते हैं और इसको हम पीस लेते हैं। अच्छा, साथ ही चाय का पानी यहाँ पर हो रहा है, ये देखें जी। चाय का पानी होगा तो हम चाय बनाएंगे। कैसे बनेगी ये ज़बरदस्ती चाय, ये सब चीज़ें आपने देखना है, फिर अपने घर में आपने इसको बनाना है। ये चाय जो है ना आपको थोड़ी सी लाइट बनानी होगी, बहुत स्ट्रॉन्ग आपको नहीं बनानी होगी। हल्की चाय बनाइएगा तो ये फिर इंशाल्लाह बेहतरीन रहेगा। आ जाते हैं चाय के जो मसाला है उस पर। इसको अब हम पीस चाय, इसको मैं देखती हूँ, ये आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें, अभी से ही इसमें से इतनी अच्छी प्यारी सी खुशबू आ रही है, देख सकते हैं आप। बेहतरीन सा ये मसाला जो है ये तैयार हो गया। अगर आप 4 कप चाय बनाते हैं तो उसमें ½ टीस्पून ही मसाला डालना है, एंड दैट्स इट। बेहतरीन रहेगा ये। तो ये मसाला तो हमारा हो गया है तैयार, इसको भी हम निकाल लेते हैं। ये अब आप इसको एयर टाइट किसी भी बॉटल में रखेंगे और उसके बाद जब दिल चाहे इसमें इस्तेमाल कीजिए। ख़ास तौर से जब सर्दियों की शाम होती है या मौसम चेंज हो रहा है तो उसमें आप बनाइएगा, इंशाल्लाह आपके बच्चों को भी फ़ायदा करेगी और टेस्ट वाइज भी आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। अब बनाएंगे हम चाय। चाय के लिए हमारे पानी जो है वो बॉयल हो रहा है। 4 कप हमने चाय का पानी रखा हुआ है और इसमें डालेंगे हम पत्ती। चाय जो अच्छी खासी आप देख रहे हैं पानी हो चुका है और इस पानी में मैं, अच्छा ये ज़रा हमें लाइट बनानी है, तो ये मैं जो पत्ती डालूँगी इसके अंदर 2, 3 और ये हो गई 4, ठीक है। ये 4 टेबल स्पून, ये वाला स्पून जो मेरे पास है ये मैंने इसके अंदर डाला है, ये वाला स्पून। और मैं आपको एक चीज़ बताऊं, बड़ी इंटरेस्टिंग सी है कि ये स्पून जो है ना, मेरी बेटी जो माशाल्लाह उसके अब बड़े बड़े बच्चे हैं, जब वो 10-12 साल की थी तो उसके पास एक टी सेट था, ये उसका है। और आप यकीन करो वो मुझे निकालने नहीं देती कि नहीं यही आपने इसमें डालना है।
तो वैसे मेरे पास बहुत स्पून है, बट ज़ाहिर है कि उसकी एक फरमाइश है कि यही रखें। अब हमारी चाय जो है वो यहाँ पर हो रही है, ठीक है। अब इसमें थोड़ा सा पक जाएगी तो मैं इसके अंदर दूध ऐड करूँगी, चाहे तो चीनी भी इसी के साथ आप ऐड कर दें। चीनी वाली बना रही हूँ और उसमें डाल रही हूँ गुड़ की शक्कर, ये देखें जी, ये मैं डालूँगी 2 और ये 3, ठीक है ना। ये चाय थोड़ी सी खुलती हुई मीठी अच्छी लगती है, लेकिन आप फीकी भी बनाएंगे और उसमें फिर आपने दूध नहीं ऐड करना, तो वो बेहतरीन बनेगी। अब बारी आती है, हम इसमें डालेंगे ये जो हमने पाउडर बना के रखा हुआ है, ये जाएगा इसमें। ये देखिए ये गया पाउडर इसके अंदर। इसको अब हम पकने देते हैं थोड़ी सी देरी, क्योंकि ज़ाहिर है सारे फ्लेवर्स निकल कर आएंगे, और साथ ही हम इसमें दूध भी ऐड कर देते हैं। ये गया इसमें दूध। हम बिल्कुल ऐसी पठान वाली चाय बना रहे हैं, आपका दिल हो तो आप भी ज़रूर बनाइएगा। ये गैस में 2 और थोड़ा सा डाल देते हैं, क्योंकि थोड़ा पकाएंगे ना हम इसको, ताकि अच्छा सा इसके सारे फ्लेवर। ये देखिए, ये देखिए, अब इसका कलर निकले। इसको कम से कम हम 5 से 6 मिनट पकाएंगे। चलें जी, चाय हमारी माशाल्लाह बेहतरीन सी तैयार हो चुकी है। इस चाय को अब मैं छानूंगी, ज़ाहिर है इसको हमें छानना होगा, तो ये छान लेते हैं इसको, बिस्मिल्लाह। अच्छा, अगर आप दम की हुई चाय बनाते हैं तो जब आप उसमें पत्ती डालते हैं तो आप उसके अंदर भी इसको शामिल कर सकते हैं, तो ये बेहतरीन रहेगा। ये नहीं कि आप ये समझें कि सिर्फ आप पका के ही बना सकते हैं, तो उसमें ज़रा सा मसाले की तादाद को आपको थोड़ा ज़्यादा करना होगा। ये मैं देखें छोटे कप्स में निकाल ली, छोटे छोटे ग्लास आते हैं, आप उसमें भी निकाल सकते हैं, नहीं तो नॉर्मल आपके घर की जो प्यालियाँ हैं आप उसमें भी इसको सर्व कर सकते हैं। तो बिल्कुल इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और एंजॉय कीजिएगा। सबसे बड़ी बात यह है कि अपने गले को आराम पहुंचाएगा इंशाल्लाह ताला। बदलते मौसम के साथ जब आप चाय को रात में सोने से पहले पी लें या शाम में पी लें तो इंशाल्लाह ताला बहुत बेहतरी रहेगी। तो ये इम्यूनिटी बूस्टर चाय मसाला बनाइए, एंजॉय कीजिए, अपना ख्याल रखिएगा और हमें दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।